देखिए गाइस, देसी मुर्गा आ चुका है हम लोग के इलाका में, देख सकते हैं। इसको आपने मात्र 10 रुपये पीस, कितना से खा रहा है? 10 रुपये पीस। देख सकते हैं कितना हेवी हेवी मुर्गा आ चुका है हम लोग के इलाका में। मुर्गा देखने में अच्छा लग रहा है तुम लोग को? अच्छा लग रहा है? हाँ, इसको कुछ नहीं करना, ठीक है, खाने दो। देखिए गाइस, मुर्गा लेने आ गए ये लोग। चूजा लेना है, चूजा कितना में लीजिएगा बोलिए? 10 रुपये में बेच रहे हैं, 10 रुपये, 10 रुपये में बेच रहे हैं। हाँ, छोड़ दो, 10 रुपये में लीजिएगा, 10 रुपये में बेच रहे हैं। देखिए गाइस, 10 रुपये में ये बिक चुका है। पैसा तो नहीं दिया बट उठा के ले जा रही है। ए, छूना नहीं, छूना नहीं, छोड़ छोड़ छोड़। देखिए कलुआ को देखिए, कलुआ को हाथ में ले लिया, चूजा को गिराएगा तो 100 रुपये लेंगे, ठीक है। चलिए उधर दिखाते हैं आप लोग को। देखिए चूजा को क्या कर रहा है बच्चा लोग, सब मोरा वोरा देगा लगता है। अच्छा लगा चूजा को हाथ में लेने में? अच्छा लगा? नहीं अच्छा लग रहा है? हाँ, देखिए गाइस, पूरा बच्चा लोग पूरा छू रहा है, कुछ नहीं करता है। हाँ, गिराना नहीं। देसी मुर्गा इसको बोलते हैं। अरे इसका मुंडी पर भी देख लीजिए। ये देखिए, काट रहा है क्या? मुर्गा काटता है क्या? नहीं काटता है ना। हाँ, ये मुर्गा को काटती है। ये देखिए, इधर देखिए, तो पूरा मजा आ रहा है। मुर्गा हमको हाथ में लिए हैं तो देखिए किधर सब भाग गया मुर्गा लेके, पूरा इधर भाग गया सब। तुम लोग उधर कहाँ लेके गए मुर्गा? करे दिखाओ, इधर दिखाओ। नहीं काटेंगे, नहीं गिरा। तो अभी तक वीडियो को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, फॉलो कीजिए। इधर देखिए कलुआ को गिरा देता। पैसे दी तुमरे मुर्गा का? पैसे दी थी? हाँ, ये पैसे दे दिए। अरे बाबू, देखो क्या चीज देखें? हाँ, क्या चीज है? हाँ, क्या चीज है? ये मुर्गा है, मुर्गा। क्या चीज है बाबू? मुर्गा है। वीडियो को खत्म करते हैं यहीं पे, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।